हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। दोस्तों, क्या आप भी अपने फोन में किसी एक नंबर पे रिंगटोन सेट करना चाहते हो या अपने फोन में किसी एक नंबर पे अलग रिंगटोन लगाना चाहते हो? तो देखिए, आज की इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूँ कि कैसे आप इस सेटिंग को अपने फोन में कर सकते हो। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। अब देखिए, अपने फोन में किसी एक नंबर पे रिंगटोन लगाने के लिए देखिए इसके लिए आपको क्या करना है। आपको सबसे पहले अपने फोन के डायलर में चले जाना है। अब देखिए, अपने फोन के डायलर में आने के बाद अब आपको यहाँ पे ऊपर की तरफ 3 लाइंस दिखेंगी। अब आपको यहाँ पर इन 3 लाइंस पे क्लिक करना है। अब देखिए, इन 3 लाइंस पे क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ पर कॉन्टैक्ट्स वाले ऑप्शन में चले जाना है। अब देखिए, आपके फोन में यहाँ पर जितने भी कॉन्टैक्ट होंगे या जितने भी नंबर्स होंगे वो सब आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। अब देखिए, आप यहाँ पे जिस भी नंबर पे अलग रिंगटोन लगाना चाहते हो या अलग रिंगटोन सेट करना चाहते हो, आपको यहाँ पे उस नंबर पे क्लिक कर लेना है। अब देखिए, नंबर पे क्लिक करने के बाद अब आप इस पेज पे आ जाओगे। देखिए, अब आपको यहाँ पे ऊपर की तरफ ही एक सेटिंग्स का आइकन दिखेगा या ऊपर की तरफ ही 3 डॉट्स दिखेंगे। आपको यहाँ पे सेटिंग्स वाले आइकन पे क्लिक कर लेना है या 3 डॉट्स पे क्लिक कर लेना है। अब देखिए, आपको यहाँ पर एक कॉन्टैक्ट रिंगटोन के नाम से ऑप्शन मिलेगा। देखिए, आपको इस पे क्लिक करना है। अब देखिए, इस पे क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ पे नीचे की तरफ भी कुछ ऑप्शन दिखेंगे। देखिए, आपको यहाँ पे नीचे की तरफ एक रिंगटोन या थीम के नाम से ऑप्शन दिखेगा। आपको इस पे क्लिक करना है। अब आपको यहाँ पे वंस पे क्लिक करना है। अब देखिए, आपके फ़ोन में जितनी भी रिंगटोन होंगी वो सब आपको यहाँ पे मिल जाएंगी। अब आप इस नंबर पे जो भी रिंगटोन लगाना चाहते हो, आपको यहाँ से उस रिंगटोन को सिलेक्ट कर लेना है। देखिए, आपको यहाँ पे अप्लाई पे क्लिक करना है और यहाँ से ओके कर लेना है। अब आपके इस नंबर पे अलग रिंगटोन सेट हो जाएगी। अब देखिए, अगर आपके फ़ोन पे इस नंबर से कोई कॉल आएगा तो आपके फ़ोन में इस नंबर से ये रिंगटोन बजेगी, और अगर आपके फ़ोन में किसी और नंबर से कॉल आएगा तो आपके फ़ोन में डिफ़ॉल्ट रिंगटोन बजेगी, या आपने जो रिंगटोन अपने फ़ोन में सेट कर रखी है वो रिंगटोन आपके फ़ोन में बजेगी। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो मिलता हूँ मैं आपसे अगली वीडियो में।